class 7 and online college students. Today we are studying about integer. Learn that what is integer. In this previous class we also studied about integer. So that today integer means positive and negative. Like that image number 0, that is also indicated on the point line. 0 is indicated number, maybe right. In this sequence, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, long infinity. And after that, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Means all positive and negative natural number also called as integer. Yeah, all positive and negative whole number also called integer. Clear? Integer in this 0 are always the neutral. But 1 to infinity and minus 1 to minus infinity also are positive and negative. Clear? Abhishma sir, kabhi-kabhi aapki question aata hai, cos sankhya greater than less than. Like that, I am writing here minus 4, I am writing here plus 4. Which is greater? Option says that plus 4 is greater. So in this chapter, we are know about integer, greater than, less than, addition, subtraction of integer, and addition of positive and negative integer. In this, start with the week. In this class, in this chapter also we are studying about integer. And always remember minus 4 and plus 4, all ways are opposite. Means if we are addition of opposite and negative same integer, minus 4 plus 4, that means always answer 0. Clear? Because of this reason, negative and positive also in the science rules, negative and positive also all the cancel. So that positive integer and negative integer and same digit always answer is 0. So they are always opposite number. Always remember ki plus ke 4 and minus 4 hamesha kya rehte ho ek dusre ke opposite rehte hain. So that always kya answer kya aayega, 0 aayega. और अगर इनको नंबर लाइन पे इंडिकेट करें तो इससे आपको भी मैंने बताया था कि सिंपल एज इंडिकेट किया जाए तो सिंपल एज द लाइन अज्यूम में 0 इन दिस सीक्वेंस मींस राइट हैंड एंड दिस इज सीक्वेंस इन मींस लेफ्ट राइट राइट मींस ऑलवेज नंबर इंडिकेट दैट इज योर पॉजिटिव प्लस 1 प्लस 2 plus 3, plus 4. In this sequence, in this left side, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. If इनको इसी जगह plus किया जाए, suppose भी इस 3 को और इस 2 को plus कर इधर है, तो 3 से यहाँ पर गए, तो minus 3 और plus 2. तो minus 3 plus 2 करेंगे कितना है आंसर? Number digit, guess किसकी है? 3 की, तो सिंपल कौन सा आइडेंटिफाई होगा? माइनस एंड माइनस 3 प्लस 2 इक्वल टू माइनस 1 क्योंकि इसके डिटोलियस रहेगा इसके ये वाला जो पीछे बच गया 0 वो इसके आंसर क्या आएगा माइनस का 1 इसलिए आपको ऑलवेज आइडेंटिफाई करना सीखना है कि इनके पॉजिटिव और नेगेटिव के एडिशन सबट्रैक्शन किस टाइप में होते हैं यही आपके इंग्लिश चैप्टर में वी आर स्टडी अबाउट इट तो इन नंबर ने आपको इंडिकेट किया बता समझ आ गया होगा वी ऑल आर अंडरस्टैंड अबाउट नंबर लाइन अब बढ़ते हैं रूल्स ऑफ एडिशन ऑफ इंटीजर रूल्स ऑफ एडिशन हम पढ़ेंगे कि रूल्स ऑफ एडिशन सपोज और इफ फर्स्ट कंडीशन इफ सेम सिंबल एड एग्जाम्पल है इसका प्लस का
वन प्लस प्लस का टू दैन इक्वल टू ऑलवेज सिंबल इज प्लस इंडिकेट प्लस थ्री. इफ माइनस सिंबल इंडिकेट माइनस वन प्लस माइनस के टू देन माइनस यहाँ पे सिंबल किसका है आइडेंटिफाई माइनस टू और माइनस वन. यहाँ पे डिजिट ऑलवेज प्लस होगी बट सिंबल इंडिकेट कौन सा होगा यहाँ पर माइनस. ठीक है माइनस के थ्री. यह बोलते हैं इफ सेम सिंबल एडिशन किया जाए तो पॉजिटिव की हमेशा वैल्यू किसकी आएगी पॉजिटिव नेगेटिव हमेशा वैल्यू किसकी आएगी नेगेटिव. ठीक है इफ नेक्स्ट एग्जांपल सेकंड रूल्स पढ़ते हैं. इफ ऑपोजिट सिंबल ऐड इफ ऑपोजिट सिंबल ऐड देन गिवन एग्जांपल्स हैं. If positive example आता है positive eight यहाँ भी आएगा add करना बीच में सिंबल किसका आएगा plus का. इसे मतलब आप ऐसे bracket में assume कर सकते हैं plus eight plus minus के ten. imagine यहाँ पे जब opposite symbol आएंगे तब हम क्या identify करेंगे कि digit किसकी biggest है minus ten है और यहाँ पर क्या है plus eight. So that minus 10 greater हुए, 10 greater हुए not simple indicate. Only digit indicate 10 is greater. Then 10 में से 8 को क्या करेंगे? पिछला simple कौन सा था? Minus था. So that यहाँ पे digit किसकी आएगी आपके answer में? Minus की always आएगी. और यहाँ पर digit 10 में से 8 subtract हुए, पिछला simple minus था. इसलिए इस plus पर वो क्या हो गया? ज़्यादा effective होगा. So that minus का क्या? 10 में से 8 subtract कितना आएंगे? 2. Then आपके answer कितना आएगा? Minus के 2. ये आपका answer आएगा. If next example, if यहाँ पे आप identify करें, suppose कि इसी पे मैं indicate करता हूँ, यहाँ पर minus 8 लेता हूँ, plus और यहाँ पर plus का 10, इसको मैंने change किया but symbol it is empty. यहाँ पे minus का 8 है, यहाँ पर plus का 10, अब digit किसके बढ़ी है? Obviously plus की है, 10 है. अब 10 में से इस minus 8 क्या करेंगे? Add ही करना है, but 10, अब लिखेंगे क्या सर 10 माइनस का 8 लिखेंगे बड़ी ऐड इस तरह सिस्टम में लिखेंगे तो 10 में से 8 सबको कितना आएगा आंसर 2 और सिंपल किसका आएगा पॉजिटिव का यानी यहां पे आंसर किसका आएगा 2 और सिंपल आएगा आपके प्लस. अब सपोज कर किसी भी डिजिट पे आएगा कोई सिंबल नहीं ऐड किया हुआ है लाइक दैट 3 माइनस 4 तो ऑलवेज यहां पर आपके एज्यूम किसका सिंबल है प्लस का ही सिंबल होता है. आपको ऑलवेज रिमेंबर रखना है जिस सिंबल जिस नंबर या कोई भी सिंबल आइडेंटिफाई किया हुआ है तो ऑलवेज दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव इंटीजर. क्लियर है ये या बोला हम सब अंडरस्टैंड हो गए होंगे कि रूल्स ऑफ एडिशन ऑफ इंटीजर इज सेम सिंबल एंड इज ऑपोजिट सिंबल. ये आपके जो क्लास 7 में स्टडी करते थे उसमें आपके इंटीजर की फर्स्ट एक्सरसाइज है गो इन दिस इंटीजर पर आपको सारे सारे क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं. और कुछ एग्जाम्पल अंडरस्टैंड करते हैं जिसमें और आप क्या क्या आइडेंटिफाई कर सकते हैं. और रूल्स ऑफ सब्ट्रैक्शन ये तो क्या रूल्स ऑफ एडिशन का आप पढ़ेंगे. रूल्स ऑफ सब्ट्रैक्शन इफ सिंबल इज फॉर दो सेम कंडीशन में आते हैं. इफ सिंबल सेम इफ सिंबल सेम होते हैं तो यहां पर लिखा मैंने प्लस का 8 बीच में इंडिकेट किसको किया माइनस किसको किया किसके रूल्स पढ़ रहे हैं सबट्रैक्शन के प्लस 8 माइनस और यहां पर मैंने क्या लिखा प्लस का 20 जस्ट इफ मे बी डिफरेंट प्लस 20 अब यहाँ पे सिंबल माइनस है यहाँ पे इसको क्या बताओ ब्रैकेट है तो माइनस को इससे आइडेंटिफाई करेंगे क्या पास हो आपके नेक्स्ट क्या बनेगी प्लस का 8 माइनस का 20 क्यों क्योंकि ब्रैकेट में जो संख्या होती है सब सिंबल से मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस माइनस मान से रिलेटेड होता है तो इसलिए प्लस 8 माइनस 20. अब आप इजी जान से इसका क्या आंसर कितना आंसर आएगा डिजिट 20 बढ़ेगी 20 से 8 को क्या करेंगे सबट्रैक्शन क्यों क्योंकि इसका फैक्टर सिंबल किसका है माइनस का है तो 20 माइनस 8 आंसर किसका आएंगे 12 और आपका सिंबल किसका आएगा माइनस का. क्लियर है ये आपके सेम सिंबल आप सपोज करोगे तो सारे सिंबल माइनस के लिए तो माइनस 20 और यहां पर मुझे माइनस करना है बट यहां पे किस सिंबल देता हूं
माइनस का 50। तो पहले ब्रैकेट है इसे सॉल्व करेंगे, मैच क्लोज माइनस 20 माइनस एंड माइनस, जब ब्रैकेट में होता है तो यहाँ पे इसको माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, या बोल सके बताऊंगा मैं कैसे माइनस माइनस प्लस होता है। ठीक है, माइनस में माइनस कितना हुआ यहाँ पर प्लस, और प्लस 50 ग्रेटर है माइनस 20 से, तो इसके आंसर आगे कितना आएंगे प्लस के 30। डाउट क्लियर होगा, क्योंकि जब सिंबल सेम होते हैं बीच में जब आप ये आइडेंटिफाई इस सिंबल को सबट्रैक्शन करते हैं तब जो सिंबल ग्रेटर होता है वही वैल्यू से क्या होती है इफेक्टिव होती है। अब नेक्स्ट, इफ सिंबल इज ऑपोजिट, इफ सिंबल इज ऑपोजिट देन आपके क्या आएगा, एग्जाम्पल है प्लस 20 माइनस, और यहां पर एक्सेस में लिखूंगा माइनस क्या आएगा क्योंकि ऑपोजिट में देना मुझे माइनस के 10। इसके आंसर क्या बनेंगे, अब ये ब्रैकेट है माइनस माइनस प्लस देन प्लस 20 देन प्लस 10, आंसर कितना है आपके पास में 30, और वो भी किसके आएंगे प्लस। ऐसे हमें सिंबल दे दिया, इसका मतलब ऑटोमेटिक क्या है पॉजिटिव इंटीजर। क्लियर है, नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं माइनस 50 फिर माइनस माइनस के 70, इसमें आगे क्या आएगा माइनस और माइनस से माइनस आगे क्या हो जाएगा प्लस देन माइनस 50 प्लस के 70 प्लस 70 माइनस 50 सिंपल पॉजिटिव इंटीजर बिगेस्ट से 50 से, तो पॉजिटिव के आंसर कितना आएगा आपका प्लस के 20। या फिर उस समय आएगा आप देख लीजिए जब सिंबल सेम होते हैं सब्ट्रैक्शन में, तो जब आपका कोई भी सिंबल यहाँ पे क्या आएगा आपका ऑपोजिट, तो आपके आंसर कितना आएगा नेगेटिव है। बट सिंबल आप कोई भी हो और आप जिससे क्या बढ़ी हो दूसरे सिंबल किससे आएगा पॉजिटिव, और यहाँ पर आप एक सिंबल एक नेगेटिव था आपका सिंबल क्या हो गया इसमें ग्रेटर के अकॉर्डिंग नंबर के अकॉर्डिंग आ गया। ठीक है, ये आपके रूल्स ऑफ सब्ट्रैक्शन, आप समझते हैं रूल्स ऑफ पॉजिटिव नेगेटिव, आपको लगभग क्लियर हो गया होगा कि रोज किस प्रकार से फॉलो होता है, किस प्रकार के नंबर में आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। सो दैट रोल का सिंबल रोल का सिंबल में इफ आपके पास पॉजिटिव और पॉजिटिव आप आंसर आता है उनका आंसर आंसर किसका आएगा आपके आंसर पॉजिटिव का आएगा। क्लियर है, और आप यहाँ पे माइनस प्लस माइनस करते हैं तब आपके आंसर प्लस तो होगा, यहाँ पे ध्यान रखना इस समय बीच में सिंबल पॉजिटिव लगा रहा हूँ, यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा क्योंकि आपके इसमें सबके रूल अलग अलग हो जाते सिंबल में, यहाँ पे मैं नेगेटिव है यहाँ पर नेगेटिव, जब नेगेटिव सिंबल को प्लस किया जाएगा तब उसका सिंबल में क्या आएगा माइनस आएगा। क्लियर है, ये ऑब्वियसली सिंबल को अगर आप एडिशन आप देख रहे ध्यान रखना, और इसी प्रकार सिंबल यहाँ पर प्लस का है यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, तो उसके आंसर ऑलवेज किस में आएंगे जिसके सिंबल ग्रेटर हो, इसलिए आप उसके आइडेंटिफाई लिख दे रहे हो यहाँ पर। ठीक है, और एक सिंपल बेसिक रूल होते हैं, जैसे किसी सिंबल को मल्टीप्लाई करते हैं प्लस मल्टीप्लाई प्लस उसके आंसर क्या होता है प्लस में रहेगा, और माइनस मल्टीप्लाई माइनस ये जब भी होगा तो भी उसके आंसर क्या आएगा प्लस, क्योंकि सेम साइन है और जब मल्टीप्लाई होता है माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस हो जाता है। ठीक है, और अगर आपको कोई भी सिंबल माइनस है तो आपके आंसर हमेशा किस में आएगा माइनस में, मीन्स नेगेटिव में आएगा, या तो सिंबल का आइडेंटिफाई समझना है। और अगर यहाँ पे अगर आगे वाली संख्या आपका माइनस है तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ये आपके रूल्स है मल्टीप्लाई के, या फिर सर जब सिंबल मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या सिंबल बनते हैं, और ये आपके सिंबल है एडिशन के जब आप इसमें एडिशन करते हैं। ये आपको लगभग सिंबल बेसिक समझ में आ गया होगा, किसी भी सिंबल को सेम सेम इंटीजर प्लस होंगे तो एडिशन क्या आएगा प्लस, सेम साइन सिंबल होंगे
तो जो सिंपल साइन होगा उसी के उसमें क्या आएगा, उसका आंसर आएगा। जब सबट्रैक्शन करेंगे तो जो डिजिट ग्रेटर होगी या जो डिजिट स्मॉल होगी उसके अकॉर्डिंग, जो ग्रेटर होगी उसके अकॉर्डिंग उसका आंसर आएगा उसी सिंबल में आएगा जब आप सबट्रैक्शन करते हैं। और मल्टीप्लीकेशन में अगर सेम सिंबल है तो ऑलवेज क्या आएगा, पॉजिटिव। और इसमें एक भी सिंबल नेगेटिव का रहेगा तो आपका आंसर ऑलवेज क्या आएगा, नेगेटिव। यही आपके बेसिक्स इंटीजर की थीम है जो लगभग लगभग आपको समझ में आ गई होगी। और उसके आगे तो कुछ एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि अभी कुछ संख्या है नंबर लिखे हो तो उसका आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं। एग्जाम्पल लिखे हमने प्लस 20 माइनस 40 माइनस 30, इसको आपको सिंपलीफाई करना है। आप याद है कई बार ऐसे सॉल्व जो फिफ्थ क्लास में स्टार्टिंग करते हैं, फिफ्थ में नवोदय में डिवीजन करते हैं, फिफ्थ में सिक्स में सिंपल आपके एक बार आ चुके हैं, बट सेवन में आपको इनका बेस स्ट्रॉन्ग करना होता है। सो दैट प्लस की 20 ये सिंबल किसका, माइनस। पहले हम सारे सिंबल क्या कर लेते हैं, ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं। नेक्स्ट का क्या होगा, प्लस 20 माइनस 40 के माइनस इसका क्या सिंबल है, प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, यहाँ पे माइनस 40 और यहाँ पे कितना हो गया माइनस के 30। बाकी सारे सिंबल क्या हो रहे हैं, अलग अलग है, ये डिजिट दोनों क्या है सेम है, तो दोनों हम क्या कर लेते हैं ऐड, क्योंकि हमें पता है जब चार डिजिट सेम होती है सिंबल सेम होता है तो हम क्या करते हैं ऐड करते हैं। यहाँ पे प्लस का 20 माइनस का 40 प्लस 30 ऑफिशियल 70 माइनस 70 देन नेक्स्ट क्या आएगा, यहां पे डिजिट, अब यहां पे देखिए डिजिट ग्रेटर कौन सी है, डिजिट आप ग्रेटर किसकी है 70 की है, तो 70 माइनस का है, इसमें से क्या करेंगे सबट्रैक्शन, आंसर कितना आएगा 50। अब सिंबल कौन सा आएगा, पॉसिबिलिटी है सिंबल 70 का था वही आपको सिंबल यहां पर आएगा, दैट इज आंसर। ये आपके छोटे छोटे क्वेश्चन है जो आपको और भी करना, जैसे एक और क्वेश्चन देखते हैं, यानी हमने जो सॉल्व किया भले इसमें ऐड भी हो सकता है और सब्ट्रैक्ट भी हो सकता है, क्योंकि हमने इन दोनों को हमने क्या किया था ऐड ही किया था, बट यहाँ पे अगला हमने क्या किया सब्ट्रैक्शन, इसमें आपको हमेशा लिखा जाएगा सिंप्लीफाई बाय या सॉल्व बाय, आप एडिशन भी हो सकते, उसमें एडिशन में भी पॉसिबल आल्सो सब्ट्रैक्शन आल्सो पॉसिबल, सो दैट ऑलवेज रिमेंबर दैट व्हाट इज डिफरेंट इन दिस, क्लियर है। एक एग्जांपल और समझते हैं जो आपके लगे बुक में लिखा हुआ होगा, और आपकी जब वैल्यू आती है जैसे 40 और ये आप इसमें तो पैरेलल लाइन आती है तो आपके क्या होता है नेगेटिव होता है, उनको आपको क्या करना होता है पॉजिटिव करना होता है, यही आपका थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर यहाँ पे पॉजिटिव लिखा हुआ है तो आपका आंसर कितना हो जाएगा माइनस का 40, और अगर इसमें माइनस 40 लिखा हुआ है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। नहीं नेगेटिव का पॉजिटिव, पॉजिटिव का नेगेटिव, ये आपको तो ब्रैकेट डाइन होती है तो आपको समझना होगा। बाकी सब का आगे कोई डिस्कस है नहीं, और आगे आपको कुछ क्वेश्चन ही है तो आपको एक थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन करके बता देता हूँ ताकि आप बाकी बार अच्छे से आप सॉल्व करेंगे, थोड़ा सा लॉन्ग करते हैं क्योंकि इंटीजर वाला सिंबल ब्रैकेट, क्योंकि जब आप बोर्डोमास बेसिक क्लास में पढ़ चुके हैं तो बोर्डोमास में इंटीजर वाला क्वेश्चन आंसर बहुत ही ज्यादा आता है, तो आपको बोर्डोमास के लिए जितना अच्छा होगा उतना आपको इंटीजर वाले क्वेश्चन समझ में अच्छे आएंगे। तो हम क्वेश्चन एग्जाम्पल देखते हैं, 70 प्लस माइनस 80 माइनस माइनस 40 प्लस माइनस 30। ये मल्टीप्लाई करना है जहां ब्रैकेट है उसके आगे सिंपल होगा, दोनों सिंपल आपस में मल्टीप्लाई करना है, माइनस मल्टीप्लाई माइनस प्लस के 40 प्लस माइनस माइनस के 30। अब देख लीजिए डिजिट अलग अलग भी है, पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, 7
और फोर, यानी ये डिजिटल ये डिजिटल दोनों क्या है प्लस की है, ये डिजिटल क्या है माइनस की, तो नेट दोनों क्या करते हैं नियरेस्ट लिखते हैं, तो प्लस का 70 प्लस का 40 माइनस का 80 माइनस का 30, अब ये दोनों डिजिट और ये दोनों डिजिट नियरेस्ट आ गई। अब सिंपल एडिशन करना है, 74 110 माइनस 8910 11 माइनस के 11, तो बोथ आर पॉजिटिव एंड नेगेटिव, हमने पता है कि अगर सेम डिजिट है और सिंबल उनके क्या आपस में प्लस माइनस है ऑलवेज ऑल आर कैंसिल, दैट इज आंसर इक्वल टू 0। यानी आपको समझना है कि जब आपके सारे स्टेप क्लियर हो जाते हैं तो आपके आंसर ऑटोमेटिकली इजीली आ जाएगा, बट आपको अंडरस्टैंड क्या करना है, फर्स्ट सिंबल को अंडरस्टैंड करना सीखना है, सेकंड आपको सिंबल के अकॉर्डिंग इनको एडिशन सबट्रैक्शन जो भी आगे वैल्यू होती है उनको सिस्टमैटिक पुट अप करना है, और लास्ट आपको आंसर निकालना है। मोस्ट ऑफ द आपके कितने बिगेस्ट क्वेश्चन होंगे मे बी पॉसिबल 4 स्टेप्स थे, आगे आपके 5 स्टेप पे आप कभी भी नहीं पहुंच पाओगे, ये कितना भी लॉन्ग आपको क्वेश्चन दे दिया जाए, ठीक है। टुडे आज योर क्लास इज फिनिश, थैंक्स फॉर वॉचिंग।